सांग माने संध्या समय चा सहित ये निमिकी खाइबा को समस्ते भल पाते किंतु आपण कौन आपको मार्केट रू किଣିकी आणुचंते कि चलतु मुझे आपन को घरे बनैबा सिखेबी से कौन करवा कि मैदा नहीं जावा मैदार टिके कला जीरा गोटे चामच लुण 3 ରୁ 4 चामच रिफाइन तेल देकी गोटे भल भाव में मिश्रणटे प्रस्तुत करेंगे तापर ये कन्सिस्टेन्सी आसीगला आपन कौन करेंगे से पानी पकईकी भल भाव में गोटे मैदा गुला चकटिकी 5 ରୁ 10 मिनिट रेस्ट करने छाड़देवे जितेबाला 5 ରୁ 10 मिनिट हो मैदा गुड़ारू खंडे नहीं कि भल भाव में गोटे पतला रुटी भाया बेली देवे तापर ताको भल भाव में काटी नेबे ये सब काटिदेला गरम तेल रे आग सब पकईदेवे जितेबाला से सब ऊपर को आसीज तापर कौन करेंगे गैस रो फ्लेम को टिके लो करदेवे तापर ताको भल भाव में गोल्डन हवा पर्यंत फ्राए करेंगे तापर आपण आराम से घरे बनईदेवे मुसमुसिया निमकी जोटा चा सहित संध्यारे खाइबापी कि जमीज तो रेसिपीटी जदि आपण मानकु भल लगी था चैनल को सब्सक्राइब कर लाइक कमेंट निहाती करेंगे।